एक समय की बात है। एक हरा भरा जंगल था जहां सभी जानवर रहते थे। लेकिन वहां का राजा शेर बहुत घमंडी हो गया था। वह सिर्फ हुक्म देता था, किसी की बात नहीं सुनता था। फिर हाथी, बिल्ली और कौवा इस अन्याय से परेशान थे। तीनों ने मिलकर एक योजना बनाई। कौवे ने शेर के खाने में मिर्च मिला दी, बिल्ली ने उसका तकिया छुपा दिया और हाथी ने रात भर शोर मचाकर उसकी नींद उड़ा दी। अगली सुबह शेर ने सभी को बुलाया और कहा, मुझे माफ कर दो, मैं समझ गया। राजा वही होता है जो सबकी इज्जत करे। उस दिन से जंगल में सब बराबर माने गए और जंगल एक सच्चा परिवार बन गया।